माता जी दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल शैतानी दुनिया के रहस्य में। और आज मैं ना गुरुदेव से बाबा बटुक भैरव की साधना जानने का इच्छुक हूँ। चरण स्पर्श गुरुदेव। आयुष्मान गुरुदेव, आज इच्छा हो रही थी मेरी कि बाबा बटुक भैरव की साधना हमारे व्यूवरों को दी जाए। हाँ, एक्चुअली में क्या है, ये कई उसमें मैसेज भी आया हुआ है। मैं थोड़ा सा लेट, क्योंकि इससे पहले जो वीडियो थी वो डली हुई थी। जी। ठीक है, तो बटुक भैरव साधना हमारे एक व्यूवर्स हैं, नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, लेकिन उन्होंने मुझे इतना याद है कि जरूर मैसेज में लिखा है कि बटुक भैरव साधना के विषय में भी गुरुदेव कुछ प्रकाश डाला जाए। ठीक है, तो बटुक भैरव साधना जो है, देखो, जहां तक मैं बार बार कहता रहा हूं कि मैं वही साधनाएं आप लोगों को प्रत्यक्ष करता हूं जो जो साधनाएं या तो परीक्षित हों या किसी चेले पे मैंने करा चुका हूं, जिनके परिणाम सामने आए हों, किस तरीके से आए हों, उनकी परिकल्पना जैसी भी होती है वो आप तक पहुंचाई जाती है। ठीक है, हाँ, तो ये जो देख पा रहा हूं मैं, ये श्री राजवीर सिंह जी हैं, जिन्होंने ये प्रश्न किया था कि गुरुदेव जो बटुक भैरव की साधना है उसके विषय में बताया जाए। देखो, बटुक भैरव साधना करने का जो भी मैं पहले से कहता रहा हूं, चाहे तो भैरव साधना कोई करो, चाहे काली साधना कोई भी करो, वो जरूरी नहीं है कि तामसिक प्रवृत्ति से ही की जाए। ठीक है जी। तो ये जरूरी नहीं है कि तामसिक प्रवृत्ति से ही की जाए या तामसिक प्रवृत्ति से ही देव प्रसन्न होगा। हाँ, ये एक अलग बात है कि कुछ परिस्थितियों में जो तामसिक प्रवृत्ति होती है उनमें जो रिजल्ट होता है वो बहुत जल्दी आपके सामने आ जाता है। ठीक है, क्योंकि वो उग्र साधनाएं होती हैं। ठीक है, तो मैं, क्योंकि ज्यादातर लोग जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं वो या तो ग्रस्त में हैं, साधक भी हैं तो वो भी ग्रस्त में हैं, जो देख पा रहे हैं शायद से वो भी ग्रस्त में हैं। तो विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए ही बटुक भैरव की साधना के विषय में चर्चा की जा रही है। ठीक है जी गुरुदेव। तो मंत्र छोटा सा भी है, बड़ा सा भी है, लेकिन जिस मंत्र की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, वो मंत्र है ओम श्रीम बम बटुक भैरवाय नमः नमः। ठीक है, आप इस मंत्र का आप जाप करें कैसे, विधान है, क्या क्या प्रयोग विधि होनी चाहिए, किस तरीके से देव सामने आते हैं और कितना वो आपको दर्शन दे पाते हैं, कितना आपको पता होनी चाहिए कि भाई अब हम पे बटुक भैरव की जो है कृपा हो गई। तो मैं शुरुआत से करूंगा फिर आपके लिए कि सबसे पहले तो हमें यह पता होनी चाहिए हम जिस साधना का शुरुआत करने वाले हैं उसकी उत्पत्ति कहां से हुई, कैसा है। ठीक है जी गुरुदेव। तो उससे क्या है कि थोड़ा सा ज्ञान बढ़ेगा ही बढ़ेगा। नहीं, ज्ञान तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन जब आप साधना करते हो तो उसकी प्रवृत्ति पता चल जाती है आपको। ठीक है, महाकाली का अवतार हुआ था, आपको पता है। ठीक है, रक्त बीज को माता ने हरा था, ये भी पता है आपको। ये भी पता है कि उसका एक रक्त पृथ्वी पर गिरने के बाद में बहुत सारे जो है दानव उत्पन्न होते थे।
उस परिस्थिति में माई ने क्या किया था? हाँ, और हाँ जी। हाँ जी गुरु जी, यही तो है। यही था ना, और कुछ तो नहीं था। और ज्ञात नहीं गुरुदेव, और आप बता दें। हाँ ठीक है, यही था। माता ने एक खप्पर ले लिया था और उस जितने भी वो पैदा होते जा रहे थे उसका विनाश करके उसका खून स्वयं माता अपने अंदर पिए जा रही थी, और जो खप्पर में आ जाता था ये इधर उधर छिटक के उसे खप्पर में लेकर फिर वो खप्पर से भी पी जाती थी। कुल मिला के वो सारा रक्त माता उनका पी गई। अब माता में क्या है, वो उग्र स्वभाव आ गया, राक्षसी प्रवृत्ति वाला जो था, वो जो राक्षसी खून उन्होंने ग्रहण किया, वो जब किया तो उनका जो वज्र रूप है और बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया, विकराल हो गया। माता ने जैसे राक्षस था तो उसने खुद से ही खून काट के डालना शुरू किया, तो माता ने विकराल रूप लेकर जमीन में अंदर ही कर दी ना। हाँ बिल्कुल, मैं वही बता रहा हूं कि जब दानव को लगा कि भाई मेरा ऐसे व्यतीत नहीं हो पा रहा है, वरना तो माता को करने की क्या जरूरत थी, ये सब चीजें तभी तो करी जब उसने स्वयं करा था, है ना जी जी। तो माता का जो स्वरूप है वो बहुत विकराल हो गया। अब वो शांत नहीं हो पा रही थी किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से शांत नहीं हो पा रही थी। तो ऐसे में भगवान भोलेनाथ और जो विकराल रूप धारणा उनकी रही थी, ठीक है, उसमें उनकी कृपा इतनी रही कि उन्होंने कहा कि काली को किस तरीके से शांत किया जाए, ठीक है। तब आपको पता क्या हुआ? महादेव जी ने अपनी वो जटा उखाड़ी थी एक है। अच्छा, ऐसे ही है, कुछ और है? हाँ हाँ हाँ, भगवान बिट्टू है, आइए आइए विराजिए, मैं ही बताता हूँ, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, तुम्हें किसी में भी ये तो बतानी चाहिए, छूती आदमी। तो जो है भाई देखो, इन्हें किसी अभी ये नहीं पता कि किस तरीके से होगा, तो इस तरीके से है, मैं आपको बताता हूं, ठीक है। जब माता का रूप नहीं रुका तो भगवान भोलेनाथ ने अपना विशेष एक रूप बनाया बच्चे का, बाल्य रूप, और वो एक दूर परिस्थिति में बैठ के रोने लगे शमशान में। उनका रुदन इतना विकराल था कि सृष्टि हिलने लग गई थी, और चूंकि माता थी और महाकाली उन्हें जो है, जब उनका रुदन देखा और देखने के बाद में जब उन्हें एहसास हुआ कि किसी का रुदन इतना है, तब उस रुदन को देखते हुए उन्होंने अपने आप को थोड़ा सा नॉर्मल किया, रुका, शांत किया, और फिर उस बच्चे को देखा, गोदी में लिया, और फिर उसे पुचकारा, लालन पोषण उसका करा। तब उस अवतार का नाम रखा गया बटुक भैरव, यानी कि छोटे से भैरव। बटुक क्या होते हैं? छोटे छोटे, ठीक है। और वहां उस भैरव का जो है निर्माण हुआ। अब बटुक भैरव का जो ये निर्माण है, ये प्रवृत्ति इसलिए बताई गई है तुम्हें, ताकि इसे जब सिद्धि करो तब तुम्हारी समझ में आए कि इसमें किस किस चीज की आवश्यकता होती है, ठीक है। देखिए, ये जरूरी है इसमें कि माता काली का चित्रण जरूर हो, भगवान भोलेनाथ का अवश्य हो, और बटुक भैरव का, तीनों के चित्र होने चाहिए। तीनों के चित्र होने चाहिए। उसी चित्र को सामने रखते हुए आप पूजा करें। पूजा करते वक्त आपको तेल का दीपक जलाना चाहिए, सरसों के तेल का, ठीक है। और जो मैंने बच्चों को कराई है उसका मैं आपको बता रहा हूं कि आपको तेल का दीपक पूरी उस टाइम तक जलाना चाहिए जब तक आप साधना काल कर रहे हैं,
और तेल को अपने शरीर पे लगा लेना चाहिए। दीपक वाले को नहीं, दीपक वाला तो पूरा जलेगा, कच्चा सरसों का तेल। मतलब आपके शरीर से तेल की गंध आनी चाहिए। गंध आनी चाहिए, ठीक है। और फिर आप मंत्र जाप करेंगे 21 मालाएं प्रतिदिन, और 21 दिन तक ही ये जाप चलाएंगे, ठीक है। आपको क्या लगेगा कि एक रोने जैसे बच्चे की आवाज आने लगेगी, इसलिए ये कहानी सुनाई गई है। या तो आपको ऐसा लगने लगेगा कि कोई बच्चा रो रहा है, या आप ऑटोमेटिकली ऐसा लगेगा कि आपका बच्चा रो रहा है कोई घर में, लेकिन वो सत्य नहीं होगा। वो आपको भ्रमित करने की चीजें होंगी। आपको जब तक आप 21 माला ना कर लो, जब तक ना उठे, अंततः क्या होगा, 21 दिन पूरे करने के बाद में आपको 21वें दिन जितने भी कुत्ते दिखे आवारा, उन सबको जो आप खाना जो भी आप दे सको, जो भी फीडिंग कर सको उनकी, वो करो, ठीक है। और किसी भी भैरव मंदिर में जाके आपको जो उनका भोग प्रसाद है वो आप करें। यदि आप शराब चढ़ाना चाहें तो देसी शराब का जो पूरा बोतल होती है, खंबा, ठीक है, उसे आप चढ़ाएं, ठीक है। अथवा ना चढ़ाएं तो मीठे पुए, जो मैं बच्चों को ज्यादातर बताता हूं, मीठे पुए, गुलगुले सरसों के तेल में सिके हुए, वो आप भगवान भैरव को भोग लगाने के बाद में उनके स्वांग को खिला दें। और 21 दिन के बाद में आपको पता चलने लगेगा कि आपको रात को सोते वक्त किसी बच्चे के रोने की आवाज अथवा रोता हुआ बच्चा दिख रहा है। फिर आप उस मंत्र के द्वारा जो भी काम करेंगे वो सिद्ध होगा 100%। इसके करने की दिशा वगैरह, हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। देखो, आप दिशा के लिए सबसे बढ़िया पूर्व दिशा ही सुनिश्चित रखें, ठीक है, क्योंकि बहुत सारा इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। पूर्व दिशा ही सुनिश्चित रखें या नॉर्थ ईस्ट, ठीक है जी। तब आपको सही दिशा निर्देश मिलेंगे। दिशा हुई या कोई विशेष दिन हो स्टार्ट करने का, शनिवार के दिन से करें, जैसे मावस, शनिवार के दिन, मावस के दिन, या नवदुर्गों में सप्तमी से, है ना, नवदुर्गों में सप्तमी से, ठीक है, ये स्टार्ट करने के दिन है। या आप किसी भी विशेष दिन कर सकते हैं, होली, दिवाली, ठीक है, इन दिनों संपन्न हो जाएगी पूरे 21 दिन में। मंगलवार का दिन हो, बस, कोई विशेष पूजा नहीं है, बाकी इतना ही करना है। नॉर्मली मतलब विशेष ही हवन कुछ नहीं करना है, कोई हवन अनुष्ठान कुछ नहीं करना है, हवन नहीं करना है, केवल 21 माला करनी है। और माला करने के बाद भोग प्रसादी कुछ देना है। भोग प्रसादी में नहीं, उस दिन नहीं करना, 21वें दिन करना है, लास्ट वाले 21वें दिन करना है। वो मैंने बता दिया, पूर्ण पे जो भी स्वान है उसको देने हैं, अथवा गुलगुले बना लेने हैं भगवान को भोग लगा के, और आप उन्हें स्वान को दे दें। मैं गारंटी कर रहा हूं, लेकिन सरसों का तेल शरीर पर मलना अनिवार्य है। जी बिल्कुल, बहुत बहुत आभार गुरुदेव। वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जय माता दी।